तो बनाते हैं बहुत ही मज़ेदार मटन मस्टर्ड चांप। अच्छा जनाब, इसकी मैरिनेशन में जाएगा सरसों का तेल। आप इसको मसाले वाला भी बना सकते हैं, इसको आप ग्रिल भी कर सकते हैं, इसको आप तिक्कों पे भी सीखों पे भी बना सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार है। विदाउट टाइम वेस्ट किए हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। 1 kg मैंने मटन चांप ले ली। हाफ टी स्पून इसके अंदर लहसुन का पाउडर मैंने डाला। 4 टेबल स्पून हमने तिक्का मसाला के इसके अंदर डाल देने हैं। 2 अदद हमने लीमू का रस इसके अंदर डाल देना है। काली मिर्च का हाफ टी स्पून डाल देना है और जनाब गरम मसाले का 1 बड़ा टेबल स्पून डाल देना है और नमक आपने डालना है हस्बे ज़रूरत। सोया सॉस के हम डालेंगे 4 बड़े टेबल। एक छोटी प्याली जो है वो मैंने भर के इसके अंदर दही की डाल दी। सरसों का तेल हम डालेंगे 6 से 7 बड़े टेबल स्पून और इसको हम मैरिनेट होने के लिए ओवरनाइट आपने इसको रख देना है। अच्छा जनाब, अगर आपने इसको मसाले वाले बनाना है ना तो आपने टमाटर 2 से 3 अदद, 1 लहसुन का पूरा फूल, थोड़ा सा आपने अदरक लेके इसमें पका लेना है। और अगर आपने इसको ग्रिल करना है तो जो हमने मैरिनेशन की है ना, थोड़ा सा पानी डाल के इसको आपने गला लेना है। और अगर आपने तिक्के बनाने हैं तो जनाब आप उसको वैसे सीखों पे बना सकते हैं। ले ये जी मैंने 2-3 टमाटर डाले, मैंने लहसुन डाला, थोड़ा सा लंबा लंबा करके अदरक हरी मिर्चें डाल के वो हमने गला लिया और एंड में दे दिया हमने इसको कोयले का दम। ये इतनी शदीद मज़ेदार बनेगी ना, कोयले का दम आपने ज़रूर लगाना है और सरसों का तेल आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करना जनाब। ये मलाई की तरह मुंह में घुलेगी और इसका जो सरसों का तेल और कोयले का कॉम्बो है ना, खा के आप ये कहने पे मजबूर हो जाएंगे सुभान अल्लाह।